बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड फैमिली। जुम्मा मुबारक। अभी हम लोग उठे हैं, सुबह हो गई है माशाल्लाह। और बच्चे प्ले कर रहे हैं। अलीशा, हबीबा, वालेकुम अस्सलाम। और रात को यहाँ हमारी तरह शायद थोड़ी सी स्नो हुई है। स्नो भी आप कह सकते हो, और आई थिंक वो था फ्रॉस्ट। ये आपको दिख रहा होगा। फहद, क्या हुआ? ओ ले अच्छा जी। तो ये आपको दिख रहा होगा घास के ऊपर वाइट वाइट जो है सारा, और कुछ रूफ्स पे भी नज़र आ रहा है। अभी तो काफ़ी सही हो गया। सुबह जो बहुत ही अर्ली मॉर्निंग तो बहुत ज़्यादा वाइट था, वो जिसे कोहरा बोलते हैं ना, ये वो है आई थिंक। लेकिन सर्दी क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गई है तो इस वजह से तो मैं बनाने लगी हूँ नाश्ते में। आज बच्चों की तो फरमाइश थी कि इनको पैनकेक खाने थे। मेरे पास ये फ्रोज़न पैनकेक है। इनको जस्ट मुझे माइक्रोवेव करना है 1 मिनट पे, तो ये इनके तैयार हो जाएंगे। और मैं आज खाऊंगी वेफल्स। मेरा तो आज ये खाने को दिल चाह रहा था, तो फिर मैं बनाऊंगी चाय अपनी। तो चलिए फिर नाश्ते की टेबल पे मिलते हैं। जी, तो आज मुझे जो है अपना माइक्रोवेव भी साफ़ करना है। तो ये वो जगह है किचन में जहाँ हमारा माइक्रोवेव पड़ा होता है। तो मैंने सोचा पहले मैं इसको साफ़ कर लूँ। माइक्रोवेव हटाया था यहाँ से। मैंने स्कॉच ब्राइट पे चंद एक कतरे डिश वॉशिंग सोप के डाले, इसको हल्का सा गीला कर लिया है। इसी से वो साफ़ हो जाएगा। मुझे कोई एक्स्ट्रा ब्लीच या कोई और जो क्लींजिंग एजेंट है वो डालने की ज़रूरत नहीं है। ये किचन का मामला है तो मैं ज़्यादा जो केमिकल्स होते हैं वो यूज़ करना पसंद नहीं करती। ये जी मेरा माइक्रोवेव, और इसे मैं कुछ अरसे से साफ़ करना चाह रही थी लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो सॉरी, तो मैंने सोचा कि आज मैं इसकी सफाई भी कर लूँ, क्योंकि खाना तो आज मुझे आलू कीमा बनाना है तो वो इतनी देर लगेगी नहीं। तो मैंने कहा पहले मैं इसको डन कर लूँ। इसको भी मैं जो बाहर से सारा स्कॉच ब्राइट साफ़ जो है ये मैं इसको लगा रही हूँ उसी तरह डिश वॉशिंग सोप के चंद कतरे लगा के, ताकि इसकी आउटर बॉडी जो है वो सारी साफ़ हो जाए। और अच्छा है, जितना भी साफ़ हो उतना बेहतर लगता है। और अंदर से इतना गंदा नहीं था। ये मेरी ही गलती थी। मैंने सालन गरम किया और मैंने उसके ऊपर कवर नहीं रखा था, तो उसकी वजह से वो सारा जो है वो गरम होके फैल गया माइक्रोवेव में। खैर शुक्र अल्लाह का, ज़्यादा ख़राबी नहीं हुई। तो ये इसका ट्रे है। ट्रे जो है वो मैंने, आप देख सकते हैं जो प्लेट है अंदर की वो साफ़ ही है तकरीबन। खैर मैं इसको धो लूँगी। और अब मुझे ये पूरा निकाल के साफ़ करना है। इसको भी मैं हल्का सा वही, कोई केमिकल मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, सिर्फ डिश वॉशिंग सोप है ताकि उसके साथ सफाई हो जाए। ज़ाहिर है इसमें खाना गर्म करते हैं तो एहतियात लाजमी है। अच्छा, ये बहुत आसान टिप मैं आपको बता रही हूँ। एक बॉल में पानी लें जैसे मैंने रखा है। पहले इसको मैंने डिश वॉशर से साफ़ किया था, उसके बाद मैंने इसको गीले तौलिए या किसी भी पेपर टॉवल से साफ़ कर लिया। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून भर के सिरका, सफ़ेद सिरका। सफ़ेद सिरका डाल के आप जो है ना इसको रख दें। मैं रखने लगी हूँ उसको, ये आप देखें। अभी मैं इसको रखती हूँ अपने माइक्रोवेव की उसके हिसाब से होता है कि कुछ के माइक्रोवेव बहुत जल्दी गर्म करते हैं कुछ देर में। तो मैं 3 मिनट के लिए रख रही हूँ उसको। ये देखें 3 मिनट। और मेरा 3 मिनट में ये पानी काफ़ी ज़्यादा जो है ये बॉईल कर देगा जो माइक्रोवेव है। तो मुझे इससे ज़्यादा में रखने की ज़रूरत नहीं है। 3 मिनट हो गए हैं जी। अब मैं इसकी सफाई कर रही हूँ। ये पेपर टॉवल है मेरे हाथ में, जो मोटा वाला नैपकिन होता है। और क्योंकि जो भाप बनी थी सारी, उसकी वजह से सारी जो कुछ भी इसके अंदर तेल के या वो जो लेफ़्ट ओवर था वो सारा मेल्ट हो गया था बिल्कुल। तो माशाल्लाह मेरा माइक्रोवेव बिल्कुल साफ़ हो गया है। और अब मैंने इसको रख दिया है वापस उसकी जगह पे। और आप देखें माशाल्लाह कितना साफ़। और इस दफ़ा तो मैंने ये जो कवर है इसको अंदर ही रख दिया ताकि मुझे भूले नहीं। तो ये मैं बना रही हूँ रोटी, और खाना मैंने बना लिया। ये देखें आलू कीमा।
और मैंने इसको टेस्ट भी किया, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मज़ेदार बना है। ये बच्चों के लिए मैं रोटियों पे थोड़ा सा बटर लगा रही हूँ ताकि ये जो है इनको नरम रोटी मिलती है तो अच्छा लगता है इनको बच्चों को। इनके बाबा से पूछूंगी अगर उनको भी खानी भी बटर वाली तो उनकी मर्ज़ी। कैसा लग रहा है खाना बेटा? मज़ा आ रहा है जी? अलीशा यू लाइक इट? इसके बहुत अच्छा है। ओके, आप वेजिटेबल खाती हैं जी? कौन से वाले? टमाटो और सैलेड। ओके, एंड अलीशा यू? मैं ये पोटैटो खाती। अच्छा, और फातिमा क्या खा रहे हैं? रोटी। चलिए खाइए। बच्चों ने खाना खा लिया तो मेरी और इनके बाबा की टर्न है, अब हम खाएंगे। तो मैंने आज आलू कीमा बनाया है। अब ये टेस्टिंग टाइम है। बिस्मिल्लाह। गुड, थैंक यू। तो चलिए दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। अब मैं भी खाना खा लूँ। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।